أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم dear students آج ہم بات کریں گے جس ٹاپک پہ وہ ہے جی CBSE processes component based software engineering processes so let's have a discussion about the CBSE processes جی ये फिगर आपके सामने जी आ रही है जिसमें CBSE प्रोसेसेस को एक ब्लॉक के अंदर दिखाया गया है व्हाट आर दीज प्रोसेसेस CBSE फॉर रीयूज CBSE विद रीयूज कंपोनेंट एक्विजिशन कंपोनेंट मैनेजमेंट कंपोनेंट सर्टिफिकेशन एंड कंपोनेंट रिपोजिटरी लेट मी क्लियर वन थिंग बिफोर I go to further slides. Before going to further proceedings, let me tell you one thing. Yaad rakhiyega CBSE for reuse and CBSE development with reuse. Ye do major concerns hain, do processes hain. Baki jo aapko nazar aa rahe hain component acquisition, component management, component certification as well as component repository. These are the basically supporting processes of CBSE for reuse and CBSE with reuse. So these especially four are the supporting processes for both of these two. Right? I was discussing in the previous lecture ki maine just aapko chhota sa maine aapko scenario bataya tha ki isme CBSE with reuse mein jo aapke external जो है इंटरेक्टिव चीजें कौन कौन सी हैं जी इंटरेक्शन के लिए स्पेसिफायर है डिजाइनर है इंटेग्रेटर है और मेंटेनर है सीबीएसई विद रीयूज के लिए एंड सीबीएसई फॉर रीयूज के लिए डोमेन एनालिस्ट आएंगे डिजाइनर्स विल बी देयर इंप्लीमेंटर मेंटेनर मार्केट एनालिस्ट सो दीज आर द एक्सटर्नल एंटिटीज और एक्सटर्नल यू कैन से द इंटरेक्शन फैक्टर्स जी तो लेट देम डिस्कस वन बाय वन सीबीएसई प्रोसेसेस आर सॉफ्टवेयर प्रोसेसेस एक्चुअली रिमेंबर दीज आर द सॉफ्टवेयर प्रोसेसेस दैट सपोर्ट कंपोनेंट बेस्ड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग यानी कि ऐसे प्रोसेसेस सॉफ्टवेयर से रिलेवेंट आपके वो प्रोसेसेस जिन्होंने आपके सीबीएसई को सपोर्ट करना है डेफिनेटली वो जब सी बी एस ई को सपोर्ट करेंगे दे विल बी कॉल्ड द सी बी एस ई प्रोसेसेस दे टेक इन अकाउंट द पॉसिबिलिटीज ऑफ रीयूज एंड द डिफरेंट प्रोसेस एक्टिविटीज इन्वॉल्वड इन डेवलपिंग एंड यूजिंग रीयूजेबल कंपोनेंट्स सो दे टेक इन टू द अकाउंट द पॉसिबिलिटीज कौन कौन सी चीज पॉसिबिलिटीज रीयूज की and the different process activities aur wo tamam ke tamam process activities wo sargarmiyan jo ke involved hain shamil hain isme in developing and using reusable components jo development aur using the reusable components mein involved hain theek hai hum unke bare mein baat karte hain unki possibilities they take into the account ye unke bare mein usko figure out karte hain development for reuse this process is concerned with the developing components or services that will be reused in another application ji ye point samajhne wala hai development for reuse ya cbse for reuse kis liye hogi concerned with the developing components components ko develop karna ya services jo ke aap dobara istemal karenge utilize karenge dusri applications ke liye in other application it usually involves generalizing existing components hamare jo existing components hain hamare cbse ke unko generalize karna ek hota hai generalize karna general categories ke baad humne usko specific nahi banana general hamare paas jo components ki cheeza attributes aayenge hum unko leke chalenge isko hum kehte hain generalize existing to existing jo aapke paas pehle se maujood hai unko generalize karna isme ye involvement bhi isme aa jati hai iske liye development for रीयूज के लिए अगर मैं बात करूं इफ आई एम गोइंग टू टॉक अबाउट द डेवलपमेंट विद रीयूज लेट्स हैव अ लुक एट दिस वन एज वेल
This process is the process of developing new applications using existing components and services. Yes, ये थोड़ा सा difference यहाँ पे आ गया. इसमें क्या involvement होगी, process क्या होगा जी? नई applications आपकी बनेंगी इस्तेमाल करके कौन से existing components और services. यहाँ पे नई आ गई, ठीक है. Developing new applications using existing components and services. Existing components आपके, उससे डेवलपमेंट होगी नई एप्लीकेशंस की और सर्विसेज की जनरेट करेंगे हम यहां से. नाउ लेट्स मूव फर्दर. हियर आई एम अगेन रिपीटिंग एंड आई वांट टू थ्रो लाइट योर अटेंशन. देयर यू कैन सी सीबीएसई फॉर रीयूज एंड सीबीएसई विद रीयूज. आई अगेन रिपीट, ये दे जनरल आपके प्रोसेसेस हैं, ये आपके सपोर्टिंग प्रोसेसेस हैं, कंपोनेंट एक्विजिशन, मैनेजमेंट, रिपोजिटरी एंड सर्टिफिकेट. तो ये दो हाईलाइट किए हैं. इसके बाद मैं आपको बताता हूँ जी, ये देखें जी, कंपोनेंट एक्विजिशन, कंपोनेंट मैनेजमेंट एंड कंपोनेंट सर्टिफिकेशन एंड लास्ट पे आपका कंपोनेंट रिपोजिटरी है. तो ये आपके सपोर्टिंग प्रोसेसेस हैं. सपोर्टिंग प्रोसेस को उनको डिस्कस कर लेते हैं. सपोर्टिंग प्रोसेसेस, कंपोनेंट एक्विजिशन, देयर यू कैन सी आई एम रिपीटिंग डायग्राम वंस अगेन सो दैट. ये जी आपका सपोर्टिंग प्रोसेस है, इस पर हम बात करते हैं. Component acquisition is the process of acquiring. देखें जी, acquisition मतलब acquire करना है आपने, acquiring the components for reuse or development into a reusable component. या तो आपने acquire करनी reuse components की, या development उसको reusable component बनाने के लिए आपने development. ये component acquisition है. इसमें क्या बोल सकते हैं, it may also involve assessing locally developed components और services. आपके locally, remote की बात नहीं हो रही इसमें, आपके access करना आपके locally developed components और services और finding these components from an external source. यानी कि external remote sources भी इसमें आ गए और इसमें locally developed components भी आ गए, ये भी involve हो सकते हैं. इसके बाद बात करूंगा जी component management की. This one is the supporting process. So let's talk about this one as well. Component management is concerned with managing a company's reusable components. Component management किस चीज से concern है जी? Manage करना है. इसका नज़्म और संभालना जी? A company's reusable components, उसको manage करना है. किसके लिए? To ensure, ensuring that they are properly cataloged. Properly इनका catalog आपने बना लिया है, documentation हो चुकी है इनकी. They are properly stored and made available for use, reuse. और क्या ये दस्तियाब भी हैं रीयूटिलाइज करने के लिए, रीयूजिबिलिटी के लिए? तो मैं आपको बार बार बताता हूँ, जब मैं सीबीएसई की बात करता हूँ कंपोनेंट बेस्ड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग की, तो मेजर कंसर्न आप देखें यहाँ पे बार बार रीयूजिबिलिटी का आ रहा है, रीयूज एंड रीयूजिबिलिटी. तो यही इसका बहुत बड़ा फीचर है सीबीएसई का. तो इंश्योरिंग दैट दे आर प्रॉपरली कैटलॉग्ड, स्टोर्ड हों एंड मेड अवेलेबल फॉर रीयूज, ये आपकी कंपोनेंट मैनेजमेंट है, ठीक है. नेक्स्ट वन इज सपोर्टिंग प्रोसेस. This is, I will talk about the component certification. Component certification actually is the process of checking a component and certifying that it meets its specification. Very, very important thing. जब तक आप अपने component को check नहीं कर लेंगे, how you will certify that it meets the requirement and the specification? Yes, जब आप चेकिंग कर लेंगे उस कंपोनेंट की और उसमें देन आप यू विल सर्टिफाई, आपका सर्टिफाई करेंगे दैट इट मीट्स इट्स स्पेसिफिकेशन, कि अपनी स्पेसिफिकेशन या जो स्टैंडर्ड्स जो मैंने मेंटेन किए हैं उसके मुताबिक है. हम कहते हैं दिस इज टू सर्टिफाई दिस कंपोनेंट इज वर्किंग करेक्टली. सो इट इज द प्रोसेस ऑफ चेकिंग अ कंपोनेंट एंड सर्टिफाइंग दैट इट मीट्स इट्स स्पेसिफिकेशन जी. एक्चुअली जो आपका जो सीबीएसई फॉर रीयूज है, मैं बार बार वहां पे कंटिन्यू करूंगा रीयूज से. सीबीएसई फॉर रीयूज फोकसेस ऑन कंपोनेंट डेवलपमेंट, ज्यादातर ये कंपोनेंट डेवलपमेंट फोकस कर रही है. बिकॉज क्यों, अ थ्राइविंग मार्केटप्लेस ऑफ सॉफ्टवेयर कंपोनेंट्स हैज नॉट बीन मटेरियलाइज्ड येट. अभी तक जो आपकी जो थ्राइविंग मार्केटप्लेस है सॉफ्टवेयर कंपोनेंट्स के हवाले से, ये भी मटेरियलाइज नहीं हुई अभी तक. सो इट इज मोर लाइकली टू टेक प्लेस इन ऑर्गेनाइजेशंस कमिटेड टू रीयूज ड्रिवन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग जी. तो ऐसी ऑर्गेनाइजेशन जो अपने कंपोनेंट्स को रीयूज करती है या करवाती है, रीयूज ड्रिवन सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पे बिलीव करती है, तो ये मोर लाइकली वहां पे सॉफ्टवेयर
सीबीएसई या डेवलपमेंट फॉर रीयूज वहां पे काम ज्यादातर आते हैं, ठीक है। तो मार्केट प्लेस इज नॉट अ गुड ऑप्शन, ज्यादातर वहां पे नहीं हो रहा। अ कंपोनेंट इज मोस्ट लाइकली टू बी रीयूजेबल, यस, कब, इफ इट एसोसिएटेड विद अ स्टेबल डोमेन ऑफ एक्सट्रैक्शन। यस जी, ये बात समझने वाली, इफ इट इज एसोसिएटेड, अगर उसका ताल्लुक है विद अ स्टेबल डोमेन ऑफ एक्सट्रैक्शन। देखें, कंपोनेंट को हम रीयूज तभी बना सकते हैं, एक तो सबसे पहली बात है रीयूजेबिलिटी में वो अपनी स्टेबिलिटी को लॉस ना करे, कंपैटिबिलिटी हो, ठीक है। जिस डोमेन से हम इसको एब्स्ट्रैक्ट कर रहे हैं, लेट्स से बिजनेस का ऑब्जेक्ट है, सो इट मस्ट बी कंपैटिबल विद दोस पर्टिकुलर एनवायरनमेंट्स एज वेल। सो इफ इट इज एसोसिएटेड विद अ स्टेबल डोमेन ऑफ एब्स्ट्रैक्शन, द फंडामेंटल एलिमेंट ऑफ एन एप्लीकेशन डोमेन दैट चेंजेस स्लोली। हाँ जी, तो बुनियादी जो एलिमेंट है एप्लीकेशन का डोमेन में, वो क्या होता है, वो ग्रेजुअली आपका इंप्रूव होता है, ग्रेजुअली चेंज होता है। अगर आप फॉरन ही चेंज लेके आएंगे पूरी की पूरी डोमेन में, तो डेफिनेटली आपकी ऑल एप्लीकेशन दैट नीड्स टू बी, आपको आपको जो है उसको दोबारा अल्टरेशन उसकी करनी पड़ेगी, उसकी सारी मॉडिफिकेशन करनी पड़ेगी। तो यही हमारी खसूसियत है कॉम्पोनेंट बेस्ड सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में, कॉम्पोनेंट्स हमारे जो मोस्ट लाइकली दे आर टू बी रीयूजेबल, हम इनको बनाते हैं रीयूजेबल। इस वाले से कि जब आपने इसकी एब्स्ट्रैक्शन करनी है, तो कोई अगर आप एसोसिएशन आपने जब या इंटेग्रेट करना है आपने उसको दूसरे डोमेन के साथ, दूसरे ऑब्जेक्ट के साथ, या दूसरे आपके आप कह लें कि कंपोनेंट्स के साथ, दे मस्ट एक्सेप्ट द फंडामेंटल चेंजेस ग्रेजुअली, ठीक है। तो फॉर एग्जांपल इन अ हॉस्पिटल स्टेबल डोमेन ऑब्स्ट्रक्शंस आर एसोसिएटेड विद द फंडामेंटल पर्पस। फॉर एग्जांपल आपकी जो मैं बात मिसाल ले लेते हैं यहाँ पे, जनरल हॉस्पिटल आपके स्टेबल डोमेन ऑब्स्ट्रक्शंस है, उसकी एसोसिएटेड फंडामेंटल पर्पस कौन सी की चीजें आएंगी, नर्सेज हैं आपके, पेशेंट्स हैं, ट्रीटमेंट्स हैं, एसोसिएशन है इनकी, आपस में इनकी सारी आपस में डोमेन मिली हुई, सारे कंपोनेंट्स आपस में एक दूसरे के साथ रिलेट हम कर सकते हैं फंडामेंटल पर्पस के लिए। फंडामेंटल पर्पस में जब आपने डोमेन और जब एक्सट्रैक्शन करते हुए जब कंपोनेंट्स को आपने इंटीग्रेट करना है, तो डेफिनेटली ये ग्रेजुअली एक्सेप्ट करेंगे अपनी चेंजेस को। कंपोनेंट्स फॉर यूज, मैं कंटिन्यू करता हूँ, कंपोनेंट्स डेवलप्ड फॉर अ स्पेसिफिक एप्लीकेशन, कंपोनेंट्स डेवलप्ड फॉर अ स्पेसिफिक एप्लीकेशन, किसी खास एप्लीकेशन के जो आप डेवलप्ड कंपोनेंट्स हैं, यूजुअली हैव टू बी जनरलाइज्ड, आई अगेन रिपीट, दे मस्ट हैव टू बी जनरलाइज्ड, यूजुअली इनको जनरलाइज करना चाहिए टू मेक देम रीयूजेबल। ये दोबारा मैं बात कर रहा हूँ कि जनरलाइज लाजमी होंगे, वी मस्ट जनरलाइज द थिंग्स। जी, सो रीयूजेबिलिटी के लिए जनरलाइज होना बहुत जरूरी है, द एसोसिएटेड कॉस्ट नीड्स टू बी एवेल्यूटेड। और जब हम इसको जनरलाइज कर रहे हैं, इससे रिलेवेंट हमारे पास एसोसिएटेड जो कॉस्ट है उसको भी एवेल्यूएट करना जरूरी है। कंपोनेंट्स फॉर रीयूज मे बी स्पेशली कंस्ट्रक्टेड बाय जनरलाइजिंग एग्जिस्टिंग कंपोनेंट्स। यस, आई अगेन रिपीट, कंपोनेंट्स फॉर यूज मे बी स्पेशली कंस्ट्रक्टेड बाय जनरलाइजिंग एग्जिस्टिंग कंपोनेंट्स। यस, एग्जिस्टिंग कंपोनेंट से भी आप उनको कंस्ट्रक्ट करके जनरलाइज कर सकते हैं, राइट। कंपोनेंट्स रीयूजेबिलिटी में क्या क्या चीजें होनी चाहिए, ये छोटी सी हमारे पास तीन चार रिक्वायरमेंट्स हैं, ये की पॉइंट्स है दैट वी नीड टू अंडरस्टैंड, जिसका हमें माइंड में बिठाना बहुत जरूरी है, जिसको लेके चलना बहुत जरूरी है। व्हाट आर दीज, फर्स्ट वन इज द शुड रिफ्लेक्ट स्टेबल डोमेन एब्स्ट्रैक्शन दैट वी हैव टॉक्ड earlier, जिसके बारे में हमने पहले बात की है। नंबर टू, दे शुड हाइड स्टेट रिप्रेजेंटेशन। यस, नो मैटर वो किस हालत में था, किस हालत में इसकी कंस्ट्रक्शन हुई या नहीं हुई, स्टेट रिप्रेजेंटेशन को उसको हाइड करना जरूरी है। नंबर थ्री, दे शुड बी एज इंडिपेंडेंट एज पॉसिबल। एज आई हैव अर्लियर सेड, ये कंपोनेंट रीयूजेबिलिटी में एक बड़ा फीचर है कि ये आपको पता कि कंपोनेंट का इंडिपेंडेंट एंटिटी होना जरूरी है, सो दे शुड बी एज इंडिपेंडेंट एज पॉसिबल जितना मुमकिन हो सकता है, एंड दे शुड पब्लिश एक्सेप्शंस थ्रू द कंपोनेंट इंटरफेस। मैंने आपको बताया था कंपोनेंट इंटरफेस के जरिए इंटरेक्शन होगी, डायरेक्टली नहीं होगी, सो वहीं पे पब्लिश होगी सीन की एक्सेप्शंस, दे मस्ट पब्लिश, दे शुड पब्लिश एक्सेप्शंस थ्रू द कंपोनेंट इंटरफेस। कंपोनेंट इंटरफेस के जरिए एक्सेप्शंस का पब्लिश होना बहुत जरूरी है वहीं पे। So there is a trade-off between reusability and usability. देखें जी, वो trade-off क्या है?
फर्स्ट वन, द मोर जनरल द इंटरफेस, जितना आपका इंटरफेस जनरल होगा ग्रेटर द रीयूजेबिलिटी, बट इट इज देन मोर कॉम्प्लेक्स एंड हैंड लेस यूजेबल. लेकिन जहां पे बेनिफिट है उसका थोड़ा सा डीमेरिट भी हमें नजर आ रहा है कि जितना जनरलाइज करेंगे आप इंटरफेस को द ग्रेटर द रीयूजेबिलिटी, रीयूजेबिलिटी बढ़ सकती है, बट इट इज देन मोर कॉम्प्लेक्स, मगर मजीद ही आगे कॉम्प्लेक्स हो जाएगा एंड हैंस लेस यूजेबल, और इसी तरह वो कम इस्तेमाल के काबिल रहेगा. ये एक डीमेरिट भी है. सो चेंजेस फॉर रीयूजेबिलिटी में क्या क्या चीजें आती हैं जी, इसको भी हम देख लेते हैं. नंबर वन, रिमूव एप्लीकेशन स्पेसिफिक मेथड्स. यस, आपने ये लाजमी ध्यान में रखना है, जो खाली सिर्फ एप्लीकेशन स्पेसिफिक मेथड्स हैं उनको आपने रिमूव कर देना है. चेंज नेम्स टू मेक जनरल, कोशिश करें कि नेमिंग आपकी जनरल हो, नहीं है तो चेंज कर दें, मेक देम जनरल. एड मेथड्स टू ब्रॉडन फंक्शनल कवरेज. जी, मेथड्स वो आप ऐड करें जिनसे आपकी फंक्शनल कवरेज आपकी मजीद एक्सपैंड हो जाती है, ब्रॉडन हो जाती है. मेक एक्सेप्शन हैंडलिंग कंसिस्टेंट फॉर ऑल मेथड्स, तमाम मेथड के लिए एक्सेप्शन हैंडलिंग कंट्रोड्यूस कराना जरूरी है. डेफिनेटली इंटरफेस के जरिए हम करवाएंगे. एड अ कॉन्फ़िगरेशन इंटरफेस, कॉन्फ़िगरेशन इंटरफेस ऐड करवाएं, एसोसिएट करवाएं फॉर कॉम्पोनेंट अडेप्शन, अडेप्टेशन नए कॉम्पोनेंट्स या कॉम्पोनेंट्स की रीयूजबिलिटी के लिए, कॉम्पोनेंट की अडेप्टेशन के लिए कॉन्फ़िगरेशन इंटरफेस जरूरी है. देन इंटेग्रेट रिक्वायर्ड कॉम्पोनेंट्स टू रिड्यूस डिपेंडेंसीज, और बाद में इंटेग्रेट करें, इनको एसोसिएट करें रिक्वायर्ड कॉम्पोनेंट्स को, ताकि हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा इनकी डिपेंडेंसीज रिड्यूस हो, कम हो, क्योंकि हम चाह रहे हैं इनको इंडिपेंडेंट एंटिटीज ही बनाते हैं हम. ठीक है जी, तो ये चीज़ें जी आज मैं रखूँगा. तो थैंक यू वेरी मच माय डियर स्टूडेंट्स, दिस लेक्चर शुड बी वाइंडेड अप. नेक्स्ट लेक्चर में हम बात करेंगे मजीद कुछ चीज़ों की. ए गुड क्वेरी फॉर यू सर, टेक केयर जी, अल्लाह हाफिज़.